बेटा कल स्कूल कहाँ नहीं आया? तुमको क्या बताएं? बदतमीज, गुरु से ऐसे बात किया जाता है? अरे कौन सा गुरु? बेटा टीचर को हिंदी में गुरु ही कहते हैं। हाँ कहते तो बेटा गुरु का स्थान माँ बाप से भी पहले आता है। यही लिए गुरु से बहुत ही सम्मान से बात करना चाहिए। रुको हम बताते हैं। मान लो तुमको पानी पीने जाना है तो तुम कैसे कहोगे? कैसे कैसे? अरे कैसे? तुमको पूछ रहे कैसे कहोगे? सर जी हम बताएं? बताओ। अगर हमको पानी पीने जाना हो तो पहले हम बोतल उठाएंगे और निकल लेंगे क्लास से। बेटा यही तुम लोग गलती कर बैठते हो। अगर पानी पीना हो तो पहले टीचर से पूछो कि एक्सक्यूज मी सर, मे आई गो टू ड्रिंक वाटर। अगर उसके बाद टीचर बोले जाओ तो जाओ, वरना बैठ जाओ। सर जी बेंच पे बैठ जाए कि नीचे बैठ जाए? हमें खोपड़ी बैठ जाओ। सर हम गंदी जगह पे नहीं बैठते। बेटा जैसे तुम लोगों की लक्षण है ना, हम तो ये समझ नहीं पाते कि बड़े होके बनोगे क्या तुम लोग। सर जी टीचर बनेंगे आपके जैसे। बेटा बदतमीज लोग टीचर नहीं बन पाते। आप कैसे बन गए फिर? मतलब हम बदतमीज हैं? वो तो आप पे ही जानो भैया। बेटा सलमान के फैन है, ऐसा कुछ बदतमीजी ना करो कि हम दबंगगिरी पे उतर आए। हम भी अजय देवगन के फैन है सर। आप भी ऐसा कुछ न करो कि हम सिंघमगिरी पे उतर आए। क्या कर लेगा बे तू? अब देखना चाहते हो हम क्या कर लेंगे? हाँ, अब देखना चाहते हो हम क्या कर लेंगे? हाँ बताना। तो देखो फिर। सिंघम सिंघम। सर जी ये कर लेंगे। चल निकल मेरे क्लास से। क्या है? चल निकल। अरे सर जी क्लास से निकल जाएंगे तो बदतमीजी कैसे कर पाएंगे? मतलब तू बदतमीजी करना है क्लास में? बदतमीज। बेटा 25 साल से पढ़ा रहा है स्कूल में, लेकिन तेरे जैसे बदतमीज हमने आज तक नहीं देखा। आईना देख ले। May I come in, sir? लेट करके कहाँ आए बे? ऐसा लेट कर कहाँ आए? हम तो खड़े होकर चल के आए। हमने कहा देर से कहाँ आया? अब क्या बताए सर जी? जो हुआ है वही बता दे। वो सर जी दरअसल बात ये है कि पहले हम घर से निकल के सड़क पे आए, फिर मैं तो रास्ते से जा रहा था, आइसक्रीम खा रहा था, लड़की घुमा रहा था। अब लेट हो गए तो हम क्या करें? बेटा जिस रास्ते से आ रहा था ना आइसक्रीम खाते हुए, हाँ उसी रास्ते से वापस घर चला जा। काहे सर? काहे कि तुमको क्लास में घुसने नहीं देंगे। दोगे कैसे नहीं? हम घुस कर रहेंगे क्लास में। घुस कर दिखा। ले घुस गए। अब बताओ